أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. استخارہ کے حوالے سے آپ نے سوال پوچھا ہے, تو اس کا جواب میں عرض کرتا ہوں. استخارہ کے حوالے سے بالکل استخارہ سنت سے ثابت ہے, قرآن کا حکم نہیں, یہ سنت سے ثابت ہے, حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے فرامین میں سے ہے. استخارہ کے لفظی معنی ہے خیر طلب کرنا, اور اس کے جامع معنی ہے وہ معاملہ جس کے نفع بخش یا نقصان دہ ہونے کا انسان اپنی عقل کی روشنی میں فیصلہ نہ کر سکے, تردد اور تذبذب میں مبتلا ہو جائے کہ اسے کروں یا نہ کروں, تو اللہ تعالیٰ سے رہنمائی طلب کرے. اس کا تعلق ماضی کے معاملات سے نہیں ہے, مستقبل میں درپیش آنے والے ایسے معاملات سے ہے جن کو کرنا ہے. ایسے تمام معاملات جن کا خیر ہونا شریعت میں ثابت ہے, اس کے لیے استخارہ نہیں کیا جائے گا, جیسے نماز, روزہ, حج اور جہاد وغیرہ. تو ان چیزوں کے لیے جو ہے استخارہ نہیں ہوگا. بعض معاملات میں استخارہ ہوتا ہے, مثلا اب وہ کون سے ہیں بعض معاملات, اس طرف آتے ہیں. البتہ کسی کار خیر کے لیے شریعت میں وقت مقررہ نہیں ہے, بلکہ توسع ہے, تو تعین وقت کے لیے استخارہ کر سکتے ہیں. بنیادی طور پہ استخارہ مباح امور میں ہوتا ہے, جیسے نکاح اپنی اصل کے اعتبار سے مشروع ہے اور سنت ہے. بعض اشخاص اس کے لیے ان کے بشرا احوال کے مطابق واجب کے درجے میں ہے, لیکن نکاح کے لیے کسی کا انتخاب کیا جائے, اس کے لیے اگر کوئی پیغام یا پیشکش آئے تو اس کے لیے استخارہ کیا جا سکتا ہے. اب اس پہ حدیث پاک میں آتا ہے, حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث مروی ہے, اس کا مفہوم یہ بنتا ہے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تمام امور میں استخارہ کی تعلیم فرماتے تھے, اس اہتمام کے ساتھ جیسے قرآن کی کسی سورت کی تعلیم فرمایا کرتے تھے. جب تم میں سے کوئی کسی کام کا ارادہ کرے تو اسے چاہیے کہ دو رکعت نفل پڑھے, پھر کہے, اے اللہ, میں تیرے علم کی روشنی میں خیر کی طرف رہنمائی چاہتا ہوں اور تیری قدرت سے حصول خیر کے لیے قدرت کا طالبگار ہوں, اور میں تیرے فضل عظیم سے سوال کرتا ہوں, کیونکہ تو قدرت والا اور میں عاجز و بے بس ہوں, اور تو ہر معاملے کے انجام کو جانتا ہے اور میں کچھ بھی نہیں جانتا, اور تو تمام غیبی امور کا بہت زیادہ جاننے والا ہے. اے اللہ, اگر تو جانتا ہے کہ یہ معاملہ جو مجھے درپیش ہے میرے دین, میرے معاش اور انجام کار کے اعتبار سے, اور فوری اور دیر پا فائدے کے اعتبار سے میرے لیے بہتر ہے, تو اسے میرے لیے مقدر فرما. اور اگر تو جانتا ہے کہ یہ معاملہ جو مجھے درپیش ہے میرے دین, میرے معاش اور انجام کار کے اعتبار سے فوری اور دیر پا فائدے کے اعتبار سے میرے لیے برا ہے, تو اسے مجھ سے دور کر دے, اور مجھے اس سے دور کر دے. اگر سے مراد یہ ہے, یعنی اللہ تعالیٰ تو جانتا ہے نا, ازل سے ابد تک ہر چیز کا علم موجود ہے. اگر سے مراد یہ ایک حکمی طور پہ ہے, ویسے اللہ تعالیٰ جانتا ہے سب کچھ, اچھا اور برا, ٹھیک ہے. اور اس کے بدلے میں خیر جہاں بھی ہے اور وہ میرے لیے مقدر فرما. پھر اس میں جو ہے میری طبیعت کو راضی کر دے, یہ ساری دعائیں اللہ تعالیٰ سے انسان کرے, یعنی مجھے اس کے بارے میں قلبی اطمینان اور قرار و سکون نصیب ہو جائے کہ بس میرے لیے خیر ہے. اور حاض الامر, یعنی یہ معاملہ کے بجائے چاہے تو اپنی حاجت کا نام لے کر دعا کرے, جیسے شادی, کاروبار, کسی کے ساتھ شراکت وغیرہ, الغرض جو بھی مسئلہ درپیش ہو اس کا نام لے. اب یہ جو حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث مروی ہے نا, جو میں نے پیش کی ہے, اس کو صحیح بخاری میں چوتھی جلد اور صفحہ نمبر 2004 میں رقم الحدیث 6382 پہ جو ہے نا اس کو نقل کیا گیا. اس حدیث کو امام مسلم کے سوا محدثین کی ایک جماعت نے روایت کیا ہے, مثلاً امام ترمذی, امام ابو داؤد, امام نسائی اور امام بیہقی. امام مسلم کے علاوہ ان آئمہ نے بھی اس حدیث پاک کو روایت کیا ہے. اور علامہ علاء الدین حسکفی لکھتے ہیں استخارہ کے حوالے سے, ومینہا رکعتا الاستخارہ, اور ان مستحب نمازوں میں دو رکعت نماز استخارہ ہے. ان کی شرح میں علامہ ابن عابدین شامی لکھتے ہیں,
हिलिया में, और इस दुआ इस्तखारा की इब्तिदा और आखिर में हमद सलात पढ़ना मुस्तहब है, और अलस्कार में है कि पहली रकात में सूरह काफिरून पढ़े और दूसरी में सूरह इखलास, और बाज़ बुज़ुर्गों से रिवायत है कि पहली रकात में वरब्बु का यखलुक मा यशाउ व यख्तार मा कान लहुमुल खियारतु सुबहानल्लाह व तआला मा यशरिकून व रब्बु का यालमु मा तुकिन्नु सुदूरहुम व मा यूलिनून। ये सूरह अल-कासस की आयत नंबर 68 और 69 है, 68 और 69। इन कलिमात का इजाफ़ा करें और दूसरी रकात में सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 36 का इजाफ़ा करें, और अगर दरपेश मसला के करने या ना करने के बारे में कल भी इत्मीनान हासिल ना हो तो 7 दिन तक मुसलसल ये नमाज़ पढ़े, जैसा कि इब्ने सुन्ना ने रिवायत किया है। ऐ अंस, जब तू किसी काम का इरादा करे तो अपने रब से इसमें 7 बार रहनुमाई की दुआ करता रहे। ये हुजूर अलैहिस्सलाम हजरत अंस से फरमा रहे हैं। फिर गौर व फिक्र करके तेरे दिल में जो बात करार पाई पा गई है, यानी उस काम का करना या ना करना, बस खैर इसी में है, और अगर इसके लिए नमाज पढ़ना दुश्वार हो तो सिर्फ दुआ करके इस्तखारा कर ले। ये अजकार की इबादत का खुलासा है। और शरह शरहा में है कि वो फरमाते हैं कि हमने अपने मशायख से सुना है कि मज़कूरा दुआ पढ़ने के बाद बावूज होकर किबला रू सो जाए, अगर अपनी ख्वाब में सफ़ेद या हरा रंग देखे तो समझ ले कि इसमें खैर है और इस काम को कर ले, और अगर काला या सुर्ख रंग देखे तो समझ ले कि इसमें शर है, फिर उस काम से इज्तनाब करे। ये रद्दुल मुख्तार अलद्दुरुल मुख्तार है, जिल्द नंबर 2 है, सफ़ा नंबर 410 और 409, दोनों पे जो है ना, ये 409-10 पे, ये रद्दुल मुख्तार अलद्दुरुल मुख्तार पे। तो इसमें आपने मुलाहिज़ा किया कि हदीस पाक में ख्वाब में किसी चीज़ के नज़र आने या ना आने का जिक्र नहीं, और ना ही ख्वाब का आना ज़रूरी है। ये बुज़ुर्गों और अहले खैर के अपने अपने तजुर्बात हैं, लेकिन अगर ख्वाब नज़र आ जाए तो उससे रहनुमाई हासिल की जा सकती है, मगर असल चीज़ ये है कि अल्लाह ताला से इस्तखारा करने के बाद जब दिल को किसी एक जानिब सुकून व करार नसीब हो जाए तो अल्लाह ताला की ज़ात पर भरपूर एतमाद करते हुए उस काम को कर ले, अल्लाह ताला इसमें बरकत अता फरमाएगा। और खुदा न खास्ते इस पर अमल करने के नतीजे में किसी नाकामी का समा हो तो ये जाने कि अल्लाह ताला की मंशा को समझने में मुझसे खता हो गई, और या ये समझे कि अगर इसके बरक्स किया होता तो मुमकिन है कि खुदा न खास्ते इसे बड़ी नाकामी या नुकसान का सामना करना पड़ता। अल्लाह ताला का इरशाद है, व आसा अन तकरहू शैयम व हुवा खैरुल लकुम व आसा अन तुहिब्बू शैयम व हुवा शरुल लकुम। इसका तर्जमा, हो सकता है कि एक चीज़ को तुम अपने हक़ में नापसंदीदा समझो मगर वो दर हकीकत तुम्हारे हक़ में बेहतर हो, और ये भी हो सकता है कि एक चीज़ को तुम अपने लिए पसंदीदा समझो मगर दर हकीकत वो तुम्हारे लिए बुरी हो। ये सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 216 है। अब यहाँ पे हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक दुआ किसी नाजिल शुदा मुसीबत के लिए भी मुफीद है, कि अगर वो सब्र व तहम्मल का पैकर बनकर अल्लाह ताला से रजू करता रहे तो अल्लाह ताला उस मुश्किल से उसे निजात देगा या सब्र व तहम्मल पर उसे अजर अजीम से नवाजेगा। और इन मुसीबतों के लिए भी दुआ मुफीद है जो अभी नाजिल नहीं हुई हैं, ये दुआ उनके लिए रद्द बला का सबब बन जाएगी। सिवाय अल्लाह ताला के बंदों के दुआ को अपना लाजमी शियार बनाओ। मिश्कात शरीफ में बहवाला तिरमजी सफ़ा नंबर 195 पे है, सिर्फ नबी का ख्वाब या इल्हाम हुज्जत कतिया है और गैर नबी का ख्वाब या इल्हाम एक जन्नी अमर है, लिहाजा अगर किसी ने किसी मसले में इस्तखारा कर लिया और किसी वजह से उस पर अमल न किया तो इससे गुनाहगार नहीं होगा और ना ही उस पर कोई वबाल आएगा। इस्तखारा की रूह से ये है कि जिस बंदे को कोई मसला दरपेश हो वो खुद इस्तखारा करे, क्योंकि जितना दर्द शिकस्तगी दिल हुजूर ये कल्ब तदर्रो आजी किसी शख्स को अपने मामले में हो सकती है दूसरे शख्स को नहीं हो सकती। हदीस पाक में आता है ना, अल्लाह ताला रब्बुल जलाल इरशाद फरमाते हैं, हदीस कुदसी है, मैं उनके पास होता हूँ जो मेरी खशियत मोहब्बत और इनकिसार की वजह से शिकस्ता दिल रहते हैं। और ये कशफुल खुफा और अशिफा में काजी अयाज ने भी इसको पहली जिल्द और सफ़र नंबर 78 पे नकल किया है, और इसरार और रफुआ में 249 पे ये हदीस रकम की गई है। अच्छा, इसमें जो शख्स अपने दरपेश मसले में 5-7 बार आजी से अपने रब के हुजूर इल्तजा और तलब खैर दुआ के लिए जहनी फिक्री और अमली तौर पर आमादा न हो तो वह इस्तखारा की रूह और हकीकत को समझा ही नहीं। बाकी वो लोग जो इस्तखारा के नाम पर माजी के अहवाल बताते हैं कि
किसी पर काला जादू हो गया है, सिफली इल्म कर दिया गया है, चंद सेकंड में ये तमाम गैबी अमूर उन पर मुनकशिफ हो जाते हैं और एक ही लम्हे में उनका हल भी निकल आता है। इसका मुझे इल्म नहीं है। इससे लोग तो तवहम परस्ती और तशकीक में मुबतला होते हैं। तकदीर इलाही पर रज़ा, जो मोमिन का शियार होना चाहिए, उसमें कमज़ोरी वाकई होती है। फिर लोग किसी मुश्किल सूरत हाल में जब उन्हें कोई फ़ैसला कौन राह समझाई न दे, अल्लाह ताला की ज़ात से बराह रास्त रजू करने और उसके हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तवसल के बजाय इस रवेश को तर्क करके इस तरह के आमलों से रजू करते हैं। इस्तखारा तो मुस्तकबिल में किसी काम के करने या ना करने के बारे में अल्लाह ताला से रहनुमाई या तलब करने का नाम है। तो हदीस पाक से मालूम होता है कि दरपेश मामलात और मुबाह अमूर में से किसी एक के इंतखाब के लिए या किसी काम को करने या ना करने के बारे में इस्तखारा करना अफजल और मुस्तहब है, लेकिन ये वाजिब नहीं है कि ना करने पर गुनाहगार होगा। और वैसे किसी मसले के बारे में दस्तियाब मालूमात और कराइन व शवाहिद की रोशनी में या अहले फ़न व अहले नज़र और अहलुल्लाह से मशवरा करने के बाद जहन में ये अमर वाज़े हो जाए कि ये काम कर लेना चाहिए, तो अल्लाह पर तवक्कुल करके कर ले और अल्लाह ताला से इसमें कामयाबी और सुरखरू होने की दुआ करता रहे। ये इस्तखारे की बुनियादी मालूमात है। इस्तखारा मुस्तकबिल के मामलात में यानी शादी, कारोबार, बिजनेस वगैरह, सफ़र के हवाले से किया जा सकता है। और इसमें यही है कि एक बार करे, दो बार, सात बार कर सकते हैं। हज़रत अंस रदी अल्लाह तआला की हदीस भी मैंने पेश की और दूसरी हदीस हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर के हवाले से भी जो मैंने पेश की और इससे पहले भी एक हदीस मैंने अर्ज़ की। तो इस्तखारा है, किसी से भी करवा सकते हैं, लेकिन बेहतर यह है कि इंसान खुद करे और नफल पढ़े और जो सूरतें आपको जिक्र की हैं इनकी तिलावत करे और किबला रूह हो के जिक्र करते हुए दुरूद पाक पढ़ता हुआ सो जाए और सात बार ये अमल करें। इंशाअल्लाह किसी एक सिमत में अल्लाह ताला उसके दिल को फेर देगा और जिस तरफ इंसान का गुमान गालिब आ जाए और दिल मुतमईन हो जाए तो वो काम दुरुस्त होगा, और जिस पे दिल मुतमईन नहीं हो पा रहा तो वो काम ठीक नहीं है, फिर उससे परहेज़ कर ले। और इसी में ही अल्लाह ताला की मदद और नुसरत इंसान के शामिल हाल होती है। अल्लाह ताला हमारे हाल पर अपना फजल करम।